हेलो दोस्तों, वाओ इतने सारे टॉयज, नाइस। वाओ क्या क्या ये खिलौना है। ये सभी खिलौना कीचड़ में पड़ा हुआ है। ये देखो, ये मजाक बना कर रखा है। वाह, सभी खिलौना बहुत ही नाइस है। इन सभी खिलौना को हम लोग क्या करेंगे, इकट्ठा करने के बाद सभी खिलौना को क्या करेंगे हम लोग बच्चों, वॉशिंग करेंगे, धोएंगे और न्यू लुक देंगे। क्या क्या ये सभी टॉयज है। तो चलो हम लोग बारीकी से इन सभी खिलौने को इकट्ठा कर लेते हैं। देखिए ये क्या है टॉयज, ये देखो बच्चों, एरो प्लेन। ये देखो रेस कार, वाह नाइस। क्या आप लोग लेने वाले हो ऐसे कार? ये देखो ये, वाह टाइगर टाइगर, वाह। ये देखो स्मॉल साइकिल, वाह नाइस। ये देखो पुलिस गाड़ी, भागो बच्चों पुलिस आ रहे हैं, वाह नाइस। ये देखो AK-47। आप लोग क्या लेने वाले हो तो फटाफट ले लो। ये देखो आला, अरे आला, ट्रेन आला, वाह नाइस। ये देखो बड़ी सा थार। आप लोग थार में घूमने वाले हो क्या? देखो देखो, वाह नाइस। ये देखो CNG ऑटो रिक्शा वाले भाई साहब उड़ा रहे हैं, वाह कीचड़ लेकर, वाह नाइस। ये देखो बच्चों सुपरसोनिक हल्क, वाह। और बच्चों ये देखो क्या है, रोबोट, वाह नाइस। ये रोबोट क्या करने वाला है आप लोगों को दिखाएगा। ये देखो JCB, वाह बड़े ही अच्छे लेवल का JCB, वाह। ये देखो वाह बड़े साइज मार्शल टाटा जो आप लोगों के लिए है, वाह नाइस। ये देखो स्मॉल JCB बैटरी ऑपरेटर, वाह। ये सभी खिलौना आपको गिफ्ट में मिलेगा बच्चों, तो वीडियो में बने रहना। तो इन सभी टॉयज को हम लोग करने वाले हैं वॉशिंग, और वॉशिंग करने के बाद देखेंगे क्या लुक देखने को मिलता है। तो चलो चलते हम लोग डायरेक्ट वॉशिंग पर। ये देखो दोस्तों, ये पूरा वाटर, इसमें सभी टॉयज को करने वाले हैं वॉशिंग और क्लीन। तो वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देखना। ये देखो वाह नाइस, ट्रेन, रेलगाड़ियां, वाह बच्चों क्या नाइस लुक है। ले लो ये ले लो आप, वाह। ये देखो दोस्तों नाइस कार, वो भी रेसिंग कार है। वाह क्या गाड़ी है बच्चों, ये लो। ये देखो CNG ऑटो रिक्शा वाले भाई साहब को हम क्लीन ही कर देते हैं। ये देखो वाह, अभी देखो क्या नाइस लुक किया। फटाफट आप लोग एक फोटो ले लो, सेल्फी ले लो बच्चों, वाह नाइस। ये देखो बिग साइज एरो प्लेन, वाह। वाह बच्चों क्या लुक है, वाह। ये आपको गिफ्ट में देखने को मिलेगा। ये देखो
देखो बच्चों, आपके लिए बड़े साइज गन, वो भी AK-47। देखो, वाह नाइस, क्या लुक है भाई। ले लो ले लो। Underfolder stocks, I prefer them. Thing is, ये देखो JCB, वाह क्या यार JCB है, वो भी इलेक्ट्रिक बैटिक से ऑपरेटर। वाह वाह नाइस, वाह क्या लुक है भाई, बहुत ही अच्छी नाइस लुक। ये देखो, ये क्या है भाई, पॉलिश सी गिर रही। क्या आप लोग बच्चों पॉलिश से डरते भी हो? नहीं डरने का। ये देखो, हो जा क्लीन भाई। वाह क्लीन तो हो गया, ये भी आपके लिए नाइस। ये देखो आप सभी के लिए स्मॉल साइकिल, वाह क्या लुक है, वाह नाइस अमेजिंग। ये देखो, Tung khói lên mây trôi dần tàn, con đò sang chìm trong lam ta, tương tư những hôm ngày qua ai lại xô ngã, một chiều đang vui bừng cùng ai sắp lên điệu võ। अब आपके लिए सबसे बढ़िया बच्चों रॉबर्ट, ये देखो, वाह क्या लुक है भाई, ये रॉबर्ट आपके लिए। ये देखो भाई साहब, आप सभी के लिए सुपर सोनिक हल्क बाबू, वाह ये देखो, वाह नाइस। इनको हमने क्या कर दिया भाई, नहा दिया, वॉशिंग कर दी। ये लो देख लो, वाह। Okay, my turn. I am the Hulk. I am Abomination. ये देखो, ये है एक मिट्टी लोडेड करने वाला इसका। ये देखो भाई साहब, ये क्या है, वाह ये आपके शहर में भी होगा, बालू को उठाकर ट्रेलर में लोड करने वाला। नाइस, बहुत ही अच्छा गाड़ी है।